ओए अंकल, ये देखो। तो गाइस वेलकम टू माय चैनल। तो आज का ब्लॉग कर रहे हैं हम सुंदरनगर लेक से शुरू और जाएंगे आज टनल वाली साइड। और मौसम देख सकते हो कितना प्यारा हुआ है। सो गाइस लेक से निकल चुके हैं हम लोग और अभी जी आज दोबारा आ चुके हैं हमारे साथ ब्लॉग बनाने के लिए। तो अब यहाँ से हम बस स्टैंड वाली साइड हो जाएंगे। तो गाइस आप ट्रैफिक देख सकते हो यहीं से लग चुका है। तो गाइस इसको बंदिया देखने का बहुत शौक है, एक दिन बर्बाद देगा इसको ऐसे ही काम करते करते। तो गाइस हमने निकाल लिए बहुत गंदे तरीके से बाइक। गाइस निकल चुके हैं हम यहाँ से और अब जी आ रहे हैं पीछे से। और गाइस हंगरी पॉइंट देख सकते हो, पिज़्ज़ा मिलता है यहाँ पे, मैं इधर ही खाता हूँ। अच्छा देख सकते हो यहाँ पे शाम के टाइम बहुत ज़्यादा ट्रैफिक होता है, समझ गया। और सिनेमा चौक पहुँच चुके हैं। यहाँ पे महाराणा प्रताप जी की मूर्ति लगी हुई है। रेस्ट हाउस के पास पहुँच चुके हैं। और गाइस मेरी कॉलेज बस मैं भी इसमें जाया करता था किसी टाइम, थोड़े दिन गया हूँ पर गया ज़रूर हूँ। ओ अंकल जी। सो गाइस आप लोग देख सकते हो बारिश का मौसम हो चुका है और मेरे को लग रहा है बारिश पड़ जाएगी बीच रास्ते में ही। और गाइस यहाँ से सिंगल रोड स्टार्ट हो गया क्योंकि दूसरी साइड का काम लगा है, थोड़ा सा रहा है इधर जैसे ना, और तो पीछे कंप्लीट हो गया पर आगे पूरी सड़क उखाड़ दी और बहुत ज़्यादा ख़राब कर दिया है रोड इन्होंने। तेल डलवा लेते हैं बाइक में। तो गाइस 200 का तेल डलवा रहे हैं, हम गरीब हो रहे हैं गाइस। अब हम पहले मैं 500 का डलवाता था, अब 200 पे आ गया हूँ, कुछ टाइम बाद 100 पे आ जाऊँगा। तो गाइस तेल भरवा लिया है, अब हमने अब चलते हैं जल्दी से। तो गाइस अभी तो रोड ठीक ही है पर आगे जैसे है ख़राब बहुत ज़्यादा। पहुँचते हैं उधर तो फिर दिखाता हूँ मैं आपको। सो गाइस इसकी कमीज उड़ रही है, मेरे को लगता है ये भी उड़ जाएगा साथ में, ठीक है। वो देख सकते हो उस साइड मेरे को लग रहा है सामने की तरफ बारिश पड़ गई है क्योंकि इस साइड मौसम भी वैसा ही है। ये देख सकते हो गाइस यहाँ पे रोड का काम शुरू हो गया है। यहाँ से नीचे तो कर भी दिया इन्होंने पर यहाँ पे कर रहे हैं अभी। ये देखो कौन जाएगा इस रास्ते में, बाइक चलाते हैं तो इन लाइनों के ऊपर न से ओरे पर जाती है बाइक। एक कोने में चला रहे हो बाइक तो दूसरे कोने में पहुंच जाते हैं। अरे बारिश लग गई। सो गाइस भीग गए। सो गाइस बारिश लगी हुई थी तो हम यहाँ पे रुके थे, अब बारिश बंद हो चुकी है तो चलते हैं टनल के पास। जल्दी जल्दी आपको स्टॉक साउंड सुनाऊंगा बाइक की आज। और गाइस बाइक धोनी थी और बाइक खुद ही साफ़ होगी, भगवान ने सुन ली मेरी मेरे को लगता है। गाइस यहाँ से हम कच्चे वाले मतलब ख़राब रोड पे चले जाएंगे और आहिस्ता आहिस्ता ही चलेंगे, ज़्यादा खतरों के खिलाड़ी नहीं बनेंगे। मैं तो बीच सड़क में चला हूँ। ओए अंकल। तो गाइस मेरे को गीला कर दिया पूरा ही उसने, देख सकते हो झीलें बन गई हैं सड़क में। तो गाइस केजरीवाल ने दिल्ली में कहा था कि इतनी सारी झीलें बनाऊंगा मैं, और वो दिल्ली में नहीं मेरे को लग रहा है हिमाचल में बन रही हैं, पता नहीं किसने सुन लिया उसकी ये स्कीम। तो गाइस पानी का लेक बन चुका है यहाँ पे। और गाइस यहाँ पे इतने बड़े बड़े खड्डे पड़ चुके हैं। टनल नंबर 5 है इसका नाम, पर हमारे लिए तो पहली टनल है क्योंकि यहाँ पे पहली टनल है। तो आप लोग साउंड सुन सकते हो, एनएस की स्टॉक साउंड सुन सकते हो आप लोग। देखो भाई इसमें क्या लगी हुई है, क्या लगी है। और गाइस ये टनल की एग्जिट पॉइंट है। ये देखो भाई साहब। सो गाइस हम स्कूटी पे आ चुके हैं, एक्सपीरियंस देखते हैं कैसा रहेगा मेरा स्कूटी पे। तो गाइस हम स्कूटी पे आ चुके हैं, देख सकते हो आप लोग। अब एक साउंड कैप्चर करेगा तो हम पीछे चलेंगे इसके। तो गाइस आप लोग देख सकते हो, अरे चला गया है मेरे को अकेला छोड़ के। तो गाइस आप लोग साउंड सुनो। इस बहुत टाइम बाद स्कूटी चला रहे हैं तो वो अच्छा एक्सपीरियंस रहा जुपिटर का। जितनी अभी तक चलाई मैंने थोड़ी चलाई पर ठीक रहा, मतलब कि अच्छा लग रहा है चला के। और एक क्रैश करवा दी हमने गाइस। तो गाइस आप लोग फ्लाई बाय देखना, दूसरे एंगल से बता दूंगा मैं आपको, कैमरा एंगल से।
भाई साहब, क्रेजी भाई, बहुत ही खतरनाक आवाज गूंज रही है भाई, बहुत ही खतरनाक, कसम से बहुत ही ज्यादा। धीरे हो जाते हैं अब। तो गाइस बारिश लग चुकी है दोबारा बाहर बहुत तेज़, तो वीडियो करते हैं यहीं पे एंड, और आपसे मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। तो बाय बाय गाइस।